वालेकुम नाज़रीन। हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक ख़ास नई डिश लेकर आए हैं, दाल गोश्त, जिसे हम कुछ लोग उसे दालचा भी कहते हैं। उसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसे बताने से पहले मैं अपने नए व्यूअर्स को बताना चाहती हूँ कि आप अगर फर्स्ट टाइम मेरी रेसिपी देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर एक मरतबा इसे घर पर ट्राई कीजिए। देखिए, जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है उसके लिए चाहिए हमें ये उबला हुआ गोश्त है, ये बकरे का मटन है, ये लिया है हमने 1.25 किलो। और दाल लिए है अरहर की दाल, ये लिए हमने आधा किलो। और टमाटर लिए हैं 2-3। और इमली का पल्प, इमली भीगने के लिए रख के इसे पल्प निकालेंगे हम। और 5 से 6 हरी मिर्ची, इसे हमने थोड़ा थोड़ा कट दिया है। और 2 बड़ी प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच लिया है हमने। नमक हमारे जायके के मुताबिक। और हरा धनिया और पुदीना 1-1 मुट्ठी लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए ये दुधिया जो है, इसको हमने काट कर छोटे टुकड़ों में बना लिया है। अब हमें इसे नमक डालकर इसे हमें थोड़ा सा बॉईल कर लेना है, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा इसे अच्छे से बॉईल कराना है। और इसके अलावा तेल चाहिए हमें। और गरम मसाला पाउडर 1 चम्मच, 2 चम्मच हमें लाल मिर्च पाउडर की ज़रूरत है। और 1 चम्मच हमें ज़ीरा पाउडर, ये ज़ीरा पाउडर है। हल्दी हमें आधा चम्मच चाहिए। और धनिया का पाउडर हमें 1.5 से 2 टेबल स्पून की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए, आज हम खास आपके लिए बनाने जा रहे हैं दाल गोश्त। देखिए, सबसे पहले हमें ये जो दाल है इसे हमें हल्दी और थोड़ा नमक डालकर 2 सीटी लेकर इसे उबालनी है। इसके अलावा टमाटर को हमें बारीक पीस लेना है। और ये हमारी जो प्याज है इसे भी हमें मिक्सी में बारीक पीस लेना है। इमली का पल्प निकालना है और दूध को उबाल लेना है। ये सब हम पूरा तैयारी करने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसीजर बताऊंगी इंशाल्लाह। ये दाल हमारी उबल चुकी है। ये प्याज हमने पीस लिया है, टमाटर हमने पीस लिया है और दूधिया जो है वो हमने थोड़ा सा बॉईल कर लिया है। और अब हम देखिए, अभी हमने ये गैस के ऊपर एक भगोना रख दिया है, उसमें तेल डाल दिया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे हरी मिर्च। तेल में अब हम डालेंगे हमारा पिसा हुआ प्याज। अच्छे से भूनेंगे हम। उसमें थोड़ा सा डालेंगे शाजीरा, इसे अच्छे से भून लेंगे हम लोग। देखिए, ये प्याज हमारा भून गया है। अब हम उसमें डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। अदरक लहसुन की पेस्ट अच्छे से भून लेंगे। अदरक लहसुन की पेस्ट अच्छे से भूनने के बाद में अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और मिर्ची पाउडर। हल्दी जो है वो हमने दाल में और गोश्त में डाल दी है। इसमें हम लोग थोड़ा सा पानी डालेंगे। और इसे पकने के लिए रख देंगे 5 से 7 मिनट। अच्छे से भून लेंगे 5 से 7 मिनट, इसे पकने देंगे हम लोग। अब हम इसमें डालेंगे पुदीना और हरा धनिया, टमाटर, मसाले इसमें डाल चुके हैं। और हम इसे अच्छे से ढककर पकाएंगे 5 से 7 मिनट तक, जब तक हमारा मसाला अच्छे से भून ना जाए। पक चुका है। अब हम उसमें गोश्त डालेंगे हमारा। देखिए, हमारा मसाला भी पक चुका है। अब हम इसमें गोश्त डालेंगे। देखिए, ये गोश्त हमारा अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें गोश्त का जो पानी है बचा हुआ वो इसमें डालेंगे। अब हम इसमें हमारी दाल डाल देंगे।
देखिए इसका कलर कितना अच्छा है अभी। अभी ये दालचा जो है दाल गोशी आप देखिए आपके हिसाब से इसको आप गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। वैसे ये अभी सही से हो चुका है। अभी से हमें 10 से 15 मिनट इसको अच्छे से पकना चाहिए। और पानी थोड़ा सा और डाल दीजिए। अब तक हमने इसमें दूधिया नहीं डाला है क्योंकि दूधिया हमारा ऑलमोस्ट गल चुका है, इसलिए हम लोग इसे थोड़ी देर के बाद में इसमें दूधिया और नमक डालेंगे। देखिए ये दाल गोश हमने अपने पकने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प जो मैंने पहले बताया था आपको, उसमें डाल देंगे। और लास्ट में डालेंगे हम लोग जीरा पाउडर, उसमें ऊपर से इस तरह से डाल देंगे। और अब हम इसे पकने देंगे 10 से 15 मिनट तक। और ऑलमोस्ट हमारा दाल गोश पककर तैयार हो जाएगा। दाल गोश हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें हमारा ये दूधिया डालेंगे। गैस को ऑफ कर देंगे। 2 मिनट थोड़ा इसमें से हम लोग दूधिया को पकने देंगे और फिर हम लोग गैस को बंद कर देंगे। देखिए ये हमारा दाल गोश बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे चावल के साथ सर्व कीजिए, रोटी के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी होता है ये। और एक मतलब अपने घर पर जरूर ट्राई कीजिए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।